कुछ दिन पहले अचानक प्लेटफॉर्म पर उल्टा ट्रेन आते देख सभी हैरान हो गए। ट्रेन में बैठे सभी यात्री भौचक्के रह गए कि आखिर ट्रेन सीधे चलते चलते अचानक उल्टी दिशा में पीछे क्यों चलने लग गई। लेकिन वजह जानकर सभी रेलवे की तारीफ करने लगे। बता दें कि ट्रेन में कोई खराबी नहीं थी। ट्रेन को उल्टा चलाने का फैसला रेलवे का ही था। दरअसल ये ओडिशा संपर्क क्रांति ट्रेन है जिस पर एक गर्भवती महिला भी बैठी थी और ट्रेन जब टाटानगर रेलवे स्टेशन से निकली तो थोड़ी दूर चलने के बाद महिला को लेबर पेन होना शुरू हुआ और ट्रेन में अफरा तफरी मच गई। लोगों ने इसकी सूचना टीटी को दी और देखते ही देखते यह सूचना रेलवे कंट्रोल रूम तक पहुंच गया और ऑफिसर्स के ऑर्डर पर ट्रेन को वापस 3 किलोमीटर पीछे टाटानगर स्टेशन तक उल्टा चलाकर ले जाया गया, जहां सूचना पाकर पहले से रेलवे अस्पताल के डॉक्टर प्लेटफॉर्म पर मौजूद थे। रेलवे के इस काम के लिए एक लाइक तो बनता है।